कुलीशा में रेशमी रिश्ते। मोहब्बत की आखिरी सीमा। श्रृंखला का सबसे गहरा और अलौकिक अध्याय, जहां प्रेम न केवल रूहों को बल्कि समय, सृष्टि और पुनर्नियति को भी बदल देता है। प्यार जब जन्मों, रूहों और सृष्टियों को पार कर चुका हो, तो उसकी अगली मंजिल क्या है? क्या मोहब्बत भी कभी पूर्णता को पा सकती है, या वो हमेशा अधूरी रहकर ही अमर होती है? एक ऐसा अध्याय है जहां रिया, स्नेहा, इरा, सेरा, आयला और सेम की रूहें अब स्वयं कर्म और समय की देवी बन चुकी हैं। ब्रह्मकाल का द्वार, वर्ष, अनगिनत स्थान, अकाल लोक, एक ऐसी जगह जहां समय रुक चुका है। यहाँ हर वो रूह है जो अधूरी रही, टूटी, चुकी या कुचली गई, लेकिन उसने मोहब्बत को मरने नहीं दिया। वहीं रिया और स्नेहा की अंतिम चेतना एक पुकार सुनती है। एक रूह रो रही है, एक लड़की जिसे उसकी ही माँ ने उसकी सही पहचान के लिए त्याग दिया। भाग 2, पुनर्नियति का वरदान। रिया, स्नेहा अब देवी रूप में उसके पास जाती हैं। क्या मैं गलत थी? तू नहीं, समाज की सोच गलत थी, लेकिन हम यहाँ हैं तुझे तेरे अंदर की रोशनी दिखाने। उन्होंने उसे आशीर्वाद दिया, जा और एक नया जन्म ले, लेकिन इस बार तेरे साथ तेरी माँ भी बदलेगी। इस क्षण रिया और स्नेहा ने पहली बार किसी और रूह की कर्म रेखा बदली। अब वे सिर्फ प्रेमिका नहीं, कर्मदात्री बन चुकी थी। भाग 3, एक नई धरती। पृथ्वी नवम, एक नई पृथ्वी बनती है, जहां हर आत्मा को अपनी पिछली मोहब्बत की याद होती है। यहाँ सेरा और इरा एक बार फिर जन्म लेती है, लेकिन इस बार उन्हें कुछ भी याद नहीं। वे आम लड़कियां हैं, 2 स्कूल फ्रेंड्स, लेकिन जब एक दिन बारिश में भीगते हुए उनकी उंगलियां आपस में छूती हैं, तो एक झटका लगता है, आसमान चमकता है और वो 2 नाम सुनाई देते हैं, रिया, स्नेहा। भागवा, वो अंत और आरंभ। उन्हें अब कुछ समझ नहीं आता, लेकिन एक बूढ़ी औरत उनके पास आती है, जो कोई और नहीं, छिन्नी की आत्मा, अब एक मार्गदर्शिका। वो उन्हें बताती है, तुम्हारे प्रेम ने सृष्टि के चक्र को बदल दिया है। अब तुम दोनों का मिलना किसी रेखा पर नहीं, पूर्णता पर लिखा गया है। और पहली बार कोई कहानी, कोई प्रेम पूरा हुआ। भाग 5, श्रृंखला का अंतिम बिंदु। रिया अब सिर्फ एक नाम नहीं, स्नेहा अब सिर्फ एक साथिन नहीं, उनकी मोहब्बत अब समाज नहीं, इतिहास बन गई है। उनकी कहानियां अब बच्चों की पाठ्य पुस्तकों में है, मंदिरों की दीवारों पर उकेरी गई है, और हर उस दिल में धड़कती है जो कभी डर से कांपा हो, फिर भी मोहब्बत की।